फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं नेहा गणवी स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपना अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हड्डियों से जो कट कट की आवाज़ आती है, चटकने की आवाज़ आती है जब भी आप उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे कारण क्या है और ये क्या है, और साथ ही मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी और साथ ही साथ मैं आप लोगों को कुछ हेल्दी डाइट टिप्स और कुछ रेमेडीज़ बताऊंगी। इस वीडियो के एंड तक आप ज़रूर बने रहना। अगर आपको या आपकी फैमिली में से किसी को भी ये प्रॉब्लम है तो आप ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। फ्रेंड्स, अगर आपके हड्डियों से, आपके जॉइंट से कट कट की आवाज़ आती है और आपको उसमें कोई भी दर्द नहीं, किसी भी तरीके का कोई स्वेलिंग नहीं है, तो इसमें कोई भी डरने की बात नहीं है, ये कोई भी बीमारी नहीं है। जब आप चलते फिरते हैं तब आपके हड्डियों में जो फ्लूइड होता है उसमें बुलबुले बनने लगते हैं और वो बुलबुले जब फूटते हैं तब ये कट कट की आवाज़ आती है। इसमें बिल्कुल भी कोई डरने की बात नहीं है। ये वक्त के साथ साथ धीरे धीरे चला जाता है। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि हमारे बॉडी के अंदर ज़्यादा गैस जमा ना हो पाए, ज़्यादा हवा इकट्ठी ना हो पाए। इसके लिए आप रात में खट्टी चीज़ें ना खाएं, ज़्यादा फर्मेंटेड चीज़ें ना खाएं। इससे आपके बॉडी के अंदर गैस जमा नहीं होगा। जब भी आप पानी पिए, बैठकर पिए, खड़े होकर बिल्कुल भी ना पिए। इससे भी शरीर में वात रोग होता है। अगर आपके जॉइंट से आवाज़ें आ रही है और साथ ही साथ आपको बहुत पेन है और स्वेलिंग है, तब ये एक अलार्मिंग सिचुएशन होता है और ये एक क्लियर कट इंडिकेशन होता है कि आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस हो रहा है। ये एक तरीके का गठिया होता है जिसके अंदर जॉइंट्स के कार्टिलेज घिसने लगते हैं, जिसके कारण आपके जोड़ों में दर्द होने लगता है, आपके जोड़ों में सूजन होने लगता है। जो दो हड्डियों के सिरे होते हैं वो आपस में रगड़ खाने लगते हैं, जिसकी वजह से दो किनारे निकल आते हैं और बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। जब आपको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो रहा है तभी आपको इसका ट्रीटमेंट करना चालू कर देना चाहिए। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आपको आपके बॉडी के अंदर ज़्यादा गैस, वात जमा होने नहीं देना है। फिजिकली एक्टिव रहे, अपने वेट पर कंट्रोल रखे। अब मैं आप लोगों को कुछ रेमेडीज़ बताऊंगी और साथ ही साथ कुछ हेल्दी डाइट टिप्स बताऊंगी जिसको अगर आप फॉलो करते हैं और अगर आपको ये प्रॉब्लम अभी अभी स्टार्ट हुई है तो ये पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। और अगर आपकी ये प्रॉब्लम पुरानी है तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, बट आपको धीरे धीरे आपके सिम्टम्स में फ़र्क नज़र आएगा। जो पहली रेमेडी है उसमें आपको आपके डाइट में थोड़े बहुत चेंजेस करने हैं। जैसा आपको डेली 20 ग्राम्स 2 से 3 स्पून काला चना खाना है। आपको क्या करना है ना, आपको एक रात पहले इसे भिगो कर रख देना है और नेक्स्ट डे जब आप उठेंगे तो सबसे पहले आपको ये पानी पीना है। उसके बाद इस चने को आपको अच्छे से चबा चबा कर खाना है। काला चना प्रोटीन का, कैल्शियम का, फाइबर का रिच सोर्स होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इससे आपका जॉइंट हेल्थ इंप्रूव होगा। दूसरी रेमेडी है मेथी दाना, फेनुग्रीक सीड। मेथी दाना बोन हेल्थ के साथ साथ कुशनिंग या टिश्यू के लिए भी अच्छा होता है। ये कार्टिलेज प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। इसमें फाइबर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है और साथ ही साथ ये वात को बाहर निकालता है और आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। आपको 1 टेबलस्पून मेथी दाना लेना है और उसको 1 कप वाटर में भिगोकर पूरी रात के लिए रख देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप उठेंगे तो सबसे पहले आपको वो पानी पीना है। उसके बाद वो मेथी दाना आपको उससे चबा चबा कर खा लेना है। अगर आप मेथी दाना को चबा कर नहीं खा सकते तो आप उसको किसी दाल में डाल सकते हैं या फिर किसी सब्जी में। इस तरीके से आपको इसे खाना है। अब ये दोनों रेमेडीज़, काले चना वाली और मेथी दाना वाली, आपको हर ऑल्टरनेट डेज लेना है। जैसे आज आपने काला चना खाया तो कल आपको मेथी दाना खाना है। इस तरीके से आपको इसे फॉलो करना है। आपको आपके डाइट में मिल्क से रिलेटेड प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना है ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे कर्ड, पनीर, चीज़, इन सब का आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है क्योंकि दूध में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो आपके हड्डियों को, आपके जॉइंट्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। आप इवनिंग में या फिर रात में सोने के पहले हल्दी वाले दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक रामबाण की तरह काम करता है इस प्रॉब्लम में। इसके अलावा आपको फ़िश हफ्ते में 1 से 2 बार खाना चाहिए। अगर आप फ़िश नहीं खाते तो आप फ़िश ऑयल से बने कैप्सूल का भी यूज़ कर सकते हैं। इनमें ओमेगा 3 फैटी एसिड भरपूर मात्रा में होता है जो आपके जॉइंट्स की मोबिलिटी के लिए बेहतरीन काम करता है और ये एंटी इन्फ्लामेटरी भी होता है। साथ ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। ब्रोकली एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आपके ऑस्टियोआर्थराइटिस कंडीशन को कम करने में बहुत ही हेल्पफुल है। सारी चीज़ों को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको 100% बहुत ही अच्छी रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। अगर आपके कमर में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, कंधों में दर्द रहता है और साथ ही
जो कार्टिलेज कम हो रहा है, जिसके कारण कट कट की आवाज़ आती है आपके हड्डियों से, वो प्रॉब्लम भी इससे सॉल्व हो जाएगी, इससे ठीक हो जाएगी। सो इन सारी रेमेडीज़ को आप ज़रूर ट्राई करें, इससे आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। सो ये छोटी छोटी टिप्स को आप ज़रूर फॉलो करें। इनमें ना ही ज़्यादा आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे, ना ही महंगी महंगी दवाइयाँ खानी पड़ेगी। बस आपको थोड़ी बहुत सावधानी रखनी है, अपने लाइफस्टाइल में चेंज करना है और थोड़ा बहुत अपने डाइट में चेंज करना है। फिर देखना कैसे आपकी ये सारी प्रॉब्लम ठीक होती है। इन सब से आपको 100% राहत ज़रूर मिलेगा। सो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो, और अगर पसंद आया हो तो हिट द लाइक बटन, और ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। और अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर ले। मैं फिर मिलूंगी आप लोगों के साथ एक और नए वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। टेक केयर, बाय बाय।